मध्यप्रदेश में कफ सिरप खाई शिशु मृत्यु घटना तनाघना रही ओडिशा आसी समान कफ सिरप बरगढ़ जिला को 130 टी कफ सिरप आसवा जनापड़ी कहीं भी यहाँ खाई नथिबा राज्य भेषज नियंत्रक मामिना पट्टनायक डिस्ट्रीब्यूट हवा पूर्वर यह फ्रीज कर दि जाए सेपटे शिशु विशेषज्ञ यह नहीं चिंता प्रकट करथिबा बेले डाक्तर माने सचेतन होगापाई कहिसंती। मध्यप्रदेश में कफ सिरप खाई शिशु मृत्यु पर एक्शन मोड रे केंद्र और राज्य सरकार क्यों राज्य को मध्यप्रदेश जाइछि समान कफ सिरप से नहीं आरंभ होछि छानबीन। यार मध्य राज्य भेषज नियंत्रक मामिना पट्टनायक कहते मध्यप्रदेश राजस्थान पुडुचेरी समेत ओडिशार बरगढ़ जिला को गत अगस्ट मसरे यह कफ सिरप आसीथिला। बरगढ़ को 130 टी कफ सिरप आसीथिबा बेले से सबको फॉर्म 15 आधार में फ्रीज करा जाइछि। से औषध कहीं भी सेवन करिनाहांती। प्रति एलोपैथिक ड्रग साइड इफेक्ट रही ए ड्रग रे डाइथेल गाइकोल रही जो एभली समस्या सृष्टि होची। केंद्र सरकार जारी करथिबा एडवाइजर अनुसार समस्त निष्पत्ति कहते राज्य भेषज नियंत्रक जो स्टेट को सप्लाई होता इतिमध्य राजस्थान पुडुचेरी मध्य प्रदेश ओडिशा रे मध्य किछि मात्रा रे आसीथिला। हमर डेटा हिसाब रे मात्र 130 टी नंबर ऑफ कफ सिरप आसीथिला दैट टू ओडिशा रे वेस्टर्न ओडिशा रे बरगढ़ को किंतु काहा को दिया हैनी आउ होलसेल लेवल रे ही हमें तांको फ्रीज कर दे। से भली शिशु स्वास्थ्य विशेषज्ञ जानकी बल पट्टनायक कहते थंडा और काश पिला को कफ सिरप दि जाए शिशु को आलर्जी भी दि जाए तेज बारंबार कफ सिरप देले पिला क्षतिकारक होता है जहाँफल निमोनिया और भाइराल होता है। डाक्तर माने पिला को कफ सिरप देवा पूर्वर सठिक भाव एप्रति दृष्टि देवा जरूरी। तो हमको जानियार अच्छी कौ कफ सिरप कौ टाइम रे दबा दरकार केते मात्रा रे दबा दरकार सही मात्रा रे जदि न दबा ठीक मात्रा न दबा सही इंटरवल रे न दबा तो ओवरडोज हे गेले असुविधा हो। तेणु मोर अभिभावक मन को अनुरोध रहिबो जे काउंटर द ड्रग जाई के औषध दियंतु रे एडिक्वेट डोज एडिक्वेट मात्रा को कफ सिरप को परिमाण दरकार को कॉम्बिनेशन दरकार पचारि डाक्तरों परामर्श कर दियंतु। मध्यप्रदेश छिंदवाड़ा और राजस्थान रे कफ सिरप खाई अनेक शिशु मृत्यु होती मिशुची विषाक्त रसायन डीईजी। ए डीईजी रे तैयार हुए रंग प्लास्टिक और ब्रेक ऑयल। तमिलनाडु रे नमूना जांच पर सामना को आसीथिला एभली सांघातिक तथ्य आउ नहीं आरंभ होची जोरदार छानबीन। भुवनेश्वर बबिता पाणिग्राही रिपोर्ट न्यूज 18 ओडिया।